बैक गाइस, और आज हम जलाने वाले हैं बॉनफायर। अभी पापा सारी मतलब डंडियां तोड़ तोड़ के रख रहे हैं। नबलू की एक्साइटमेंट। और कोहरा कितना हो रहा है, इसमें इतना नहीं दिख रहा होगा पर इतना ज्यादा हो रहा है, हमें कुछ भी नहीं दिख रहा। क्योंकि बहुत ज्यादा ठंड हो रही है। पन्नी से भी जल जाएगी उसे। पन्नी भी तो डली है। हेलो हेलो नबलू। हेलो नबलू सब कुछ लेकर आई है। पुचिक पुचिक भी अपने हेड बैंड करो नबलू। अभी यहाँ प्रोग्रेस चल रहा है। ना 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 मेरी हो गई तू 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 मेरी जान हो गई प्यू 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 मेरी प्यार हो गया। ओह, हमारे सारे पौधों को ठंडी लग रही है और हमारा ग्रीन हाउस रेडी है। मम्मा से खोलना 1 मिनट। चलो लाइट जला कर आते हैं। ये रहा स्विच, जल गई। इतना बेस्ट नहीं दिख रहा था पर रात में जो दिख रहा था ना, ये ओ माय गॉड इतना सुंदर दिख रहा था। हमने देखा था। मुझे तो ठंड लग रही है। नीचे नहीं, जिसको ठंड लगी है वो नीचे जा। अरे मुझे तो गर्मी लग रहा है, मेरे पसीना छूट रहा है। इतना हम क्या करें, मम्मी खोल लिए। We can see the oak. खुल गया ग्रीन हाउस। मतलब बस जब रात हो जाती है तो बंदर आते हैं ना, तो तब के लिए लगा रहता है। जब हम होते हैं तो बंदर क्यों ही आएगा, तो तब हम हटा देते हैं। चलो सबसे पहले आप लोगों का स्वागत करते हैं। 3, 2, 1। अरे तो खुला ही नहीं। अरे खुल गया, घुस गई। औवा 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 औवा। वाह, सारे पेड़ अब सेफ हो तुम यहाँ पर। अब तुम्हें कोई नहीं कुछ भी कर सकता, और तुमको भी कोई कुछ नहीं कर सकता। बस मैं कुछ कर सकती हूँ। मम्मी दीदी को बंद कर दो। चलो छोड़ो से छोड़ो। वाव, ये मम्मी कहाँ भाग गई है? हाँ बैठी है। मत बनाना। ठीक है, नहीं बना रही। मुझे डांट पड़ गई नबलू से। मम्मी नबलू ने डांटा मुझको। छोड़ो, मैं तो अपना खाना खाती हूँ। मैंने गिरा दी खा।
हवा कर दे कितना धुआं हो रहा है। बुझा क्यों रहे हो? बुझा ना रे, ऐसी होगी। ना ना, वो कितने सारे पंछी बैठे हैं, पूरी लाइन से बैठे हैं सब। नाइस। यहाँ पे पूरा तहस नहस हो गया। इस पूरे घर का तहस नहस हो गया। नबलू वहां मुझे देख रही हूँ। नबलू से ऐसे देख रही है जैसे नबलू को सब कुछ समझ आ रहा है क्या हो रहा है। हाँ मारेगी, मुझे मारेगी, बड़ी को, बड़ी दीदी को। हाँ मारूंगी। मेरे इस हाथ पे ठंडी हो गई है जिसे मैंने पकड़ रखा है। पूरी रोड सब अभी सोए पड़ा, नहीं तो घर के अंदर घुसे हुए, क्योंकि ठंडियाँ शुरू हो चुकी है तो घर के अंदर कुछ नहीं बस। और हम एडवेंचरस हैं, हम बस चीजें कहते रहते हैं कि वी लव डूइंग थिंग्स फॉर नेचर, और हमारे लिए भी, हमारे लिए बहुत जरूरी है। मम्मी कह रही है इसके पार्क पे सारी बातें, पार्क की बातें करती रहती है। बर्फ लेके आओ। बस पढ़ने की तो चाहिए कहीं। इसे जाना है, हाँ अभी याद आया मुझे, इसे जाना है कि मतलब बर्फ जहाँ हो रही है मुझे वहां जाना है, पर अभी बर्फ हो तो रही है कहीं, पर नबलू को पता नहीं जा रहा। तो हम ऑलरेडी किसी दिन जाने वाले हैं जो हमें पता है, और नबलू की तरह आप लोगों के लिए भी वो सरप्राइज है। एंड डोंट वरी, वहाँ का व्लॉग भी जरूर आएगा, आई प्रॉमिस यू। मैं व्लॉग बना दूंगी एंड डाल दूंगी कि हमने क्या करा, कैसे करा, कहाँ गए, वहाँ बर्फ पड़ी या नहीं पड़ी। इट इज अ सरप्राइज फॉर यू। आग छेक लो, नबलू कह दिया आग छेक लो। जिस दिन धूप निकले कूड़ा कबाड़ जमेंगे, बेच बाच दो इसे, मैं फिर कोना साफ कर दूंगी। पीछे की खाट में